धूप में नहाया हुआ एक छोटा सा शहर जागता है, क्योंकि गैरीबाल्डी, सुनहरे रंग के फर वाला एक बिल्ली, अपनी दैनिक यात्रा शुरू करता है। उसकी हरी आंखें शरारत से चमकती हुई हर कोने में उसका इंतजार कर रहे रोमांचों का संकेत देती हैं। भोर की पहली किरणें जैसे ही पत्थर की सड़कों को छूती हैं, प्रत्याशा से हवा गड़गड़ाती है, एक नए दिन की शुरुआत की घोषणा करती है। जैसे ही गैरीबाल्डी टहलते हैं, उत्साहित आवाजों का एक कोरस हवा में भर जाता है। गैरीबाल्डी, गैरीबाल्डी, उनकी मासूम खुशी, उनके जीवन में उनके द्वारा लाई गई खुशी की एक स्पष्ट तस्वीर पेश करती है, जो खुशी का एक प्यारे राजदूत है। इस शांत जगह में गैरीबाल्डी का शासन है, एक प्रिय व्यक्ति जो छोटे शहर के जीवन के ताने बाने से गुजरता है। घर के अंदर एक छोटी लड़की की दुनिया बिखर जाती है, क्योंकि आंसू उसके चेहरे पर भर जाते हैं। उसका प्यारा खिलौना गायब हो गया। उसकी मां की कोमल आवाज निराशा को चीरती है। एक रोएंदार जासूस का सुझाव देती है, गैरीबाल्डी, मेरा खिलौना खो गया है। हिचकिचाते हुए कदमों से वह गैरीबाल्डी के पास जाती है, जो गर्मजोशी और समझ की आंखों वाला एक ऊनी प्रहरी है। गैरीबाल्डी दुख की गंध और खोए हुए खिलौने के भूत को पकड़ते हुए अपनी खोज शुरू करता है। नाक जमीन पर किसान, चिंता से भरे चेहरे, रात में होने वाले नेवले के हमलों के बारे में अपनी बढ़ती आशंकाओं को साझा करते हैं। गैरीबाल्डी ध्यान से सुनती है। उसका दिमाग पहले से ही उनकी शांति को पुनः प्राप्त करने की एक साहसी योजना को जोड़ रहा है। जैसे ही नेवला पास आता है, उसकी आंखें धुंधली रोशनी में चमकती हैं। गैरीबाल्डी हरकत में आ जाता है। वह कूदती है, नेवले को चौंकाती है और प्रभावी ढंग से उसे डराकर भगा देती है। शहर में गैरीबाल्डी को एक नायक के रूप में माना जाता है, जिसका सभी निवासियों द्वारा सम्मान किया जाता है। बच्चे गैरीबाल्डी के चारों ओर खुशी से खेलते हैं। उनकी हंसी हवा को मासूमियत से भर देती है। बुजुर्ग शहरवासी गैरीबाल्डी को घेर लेते हैं। उनके कोमल हाथ सांत्वना और देखभाल प्रदान करते हैं। किसान गैरीबाल्डी को दूध और पनीर प्रदान करते हैं, जो शहर के आभार का प्रतीक है।